इस गाड़ी में जो है मिसिंग का प्रॉब्लम, गाड़ी जो बहुत ज़्यादा हैंटिंग कर रहा है। अभी जो है मैं चेक किया हूँ तो इसमें जो एक वाल जो है एक वाल जो है इसका जो है टाइट है, ठीक है। अब ये टाइट क्यों होता है मैं इसके ऊपर भी बात करूँगा। पहले देख लो, ये वाल पूरा ओपन है, ठीक है, यानी कि अंदर से वाल जो है बंद है पूरा। और इधर देखो ये वाला वाल जो दबा हुआ है, ठीक है, क्योंकि दबने का ये पोजीशन है और ये पूरा खुलने का पोजीशन है, ठीक है। तो अभी मेरा जो इंगलेट का जो वाल है ये पूरा क्लोज है अंदर से, ठीक है। तो अभी देखो ये मैं गेज लगा के देखता हूँ, 15 नंबर का गेज जो है, ये देखो 15 नंबर का गेज आ गया, इधर आया, लेकिन इसके अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। इसके अंदर कोई भी किसी भी तरीके से आप इसको लगाइएगा तो नहीं जाएगा, ठीक है। ये वाल तभी मतलब ये ऐसा टाइट होने का प्रॉब्लम तभी आता है जब वाल का जब सीट कटता है ना, तभी ऐसा प्रॉब्लम आता है, ठीक है। वाल का जब सीट कटता है ना तो वाल जो है ऊपर की तरफ आता है, इसकी वजह से जो है ये टाइट होता है, ठीक है। ये एचेले जो है टाइट होता है रोकर, ठीक है। इसके गाड़ी का देखो ये 3 नंबर का इमिशन भी सही नहीं है, देख रहे हैं ना। अभी मैं प्रॉपर तरीके से इसको चेक करूँगा।